सभी का हार्दिक अभिनंदन। देखिए, मेरे छत की बगिया में कितनी बोगनविलिया खिली है जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते। मैं 20 फुट ऊपर अपनी छत की बगिया को मेंटेन किया हूँ। देखिए, ये बोगनविलिया है। बोगनविलिया ऐसा पुष्प है जो जितनी गर्मी पड़ती है उतनी ये बढ़िया खिलती है। साल भर में 4 या 5 बार खिलती है और बहुत ध्यान कम देने की ज़रूरत होती है। हालांकि मैं खूब खाद पानी सेवा करता हूं। ये देखिए, मेरे छत की बगिया का बेला है। देखिए, ये बेला भारतीय पुष्प का एक बहुत बेहतरीन पुष्प है, सुगंधित पुष्प है। शाम को खिलता है और सुबह में मुरझा जाता है, रात भर सुगंध बिखेरता है। देखिए, पुष्प कुछ खिले हुए हैं। देखिए, कलियां भी आई हुई हैं। देखिए, कलियों को मैं दिखा दे रहा हूँ। देखिए, देखिए ये बोगनविलिया। ये देखिए, मैंने बैंगन बो दिया है इसी में। देखिए, सदाबहार बोगनविलिया का दूसरे ब्लॉक में। देखिए, ऐसे मैं बागवानी करता हूँ। छत से लगभग 1 फुट ऊपर ब्लॉक्स बनवा दिया हूँ। देखिए, ये है मेरी बागवानी करने का तरीका। देखिए देखिए, ये पुराना एक था। देखिए, इसमें प्लास्टिक का बास्केट, देखिए इसका मैंने उपयोग कर दिया है। सफ़ेद और गुलाबी सदाबहार है। ये देखिए, एक कोना था, इसको मैंने गौरैयों की सुरक्षा के लिए, जब बाज हमला करता है तो इसमें ये छुप जाती हैं बेचारी। देखिए, सदाबहार। ये देखिए, कैक्टस ब्लॉक है। ये देखिए, कैक्टस कितना प्यारा है। देखिए, इस पर मैं गिलोय चढ़ा दिया हूँ। देखिए, पृष्ठभूमि में देखिए गौरैया बैठी है मेरी। ये देखिए, एक पीला पुष्प और घना, इसी में गौरैया इसमें भी शेल्टर ले लेती हैं जो बाज हमला करता है। बाज निःशब्द आता है। ये देखिए, कली खिली है कितनी सुंदर, एक पुष्प की। ये देखिए, मीठी नीम है। करी पत्ता जिसको कहते हैं। ये देखिए, सफेद सफेद बोगनविलिया। ये देखिए, लाल वाली। ये देखिए, एक छिछला पात्र रख दिया हूँ। इसमें छोटी छोटी चिड़िया जैसे बबूना है, हमिंग बर्ड है, गौरैया भी नहाती हैं सब इसमें। ये देखिए, एक पौधा है। देखिए कितना सुंदर मैंने जंगल बना दिया है। हरियाली देखिए कितना बढ़िया। देखिए पानी, गौरैयों के लिए पानी। देखिए, मिट्टी के बर्तन में, ये थाली में रख दिया। ये देखिए, गन्ना मैंने बोया। ये आप इस पौधे को पहचानिए क्या है। ये देखिए, जो अंदर पौधा दिखाई दे रहा है, ये केवड़ा है। केवड़ा, ये देखिए पानी कितने जगह रखा हूँ। ये देखिए पानी। सभी का हार्दिक अभिनंदन, सभी की सुख की कामना करता हूँ।